हाय दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप अपने एयरपॉड्स को रीसेट कर सकते हैं। अगर आपका एयरपॉड्स कनेक्ट नहीं हो रहा है, पेयरिंग नहीं हो रहा है डिवाइस से, तो कैसे आप अपने एयरपॉड्स को जो है वो रीसेट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, एयरपॉड्स प्रो है, ये इसका प्रॉब्लम है, पेयरिंग नहीं हो रहा है। ये पॉड्स देखिए, मैं इस एयरपॉड्स के पीछे का जो बटन होता है वो अगर मैं प्रेस करता हूँ तो एयरपॉड्स है वो पेयरिंग नहीं हो रहा है दोस्तों, कोई सिंबल नहीं शो कर रहा है। देखिए दोस्तों, पॉपअप नहीं आ रहा है, पेयरिंग नहीं हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैं अपना जो एयरपॉड्स है वो ऑन करके, देखिए दोस्तों, यहाँ पर चार्जर से कनेक्ट करके इसका जो पीछे का जो बटन है वो प्रेस करके रखना पड़ता है 15 सेकंड तक। देखिए दोस्तों, इसका जो लाइट है वो ब्लिंक कर रहा है, वाइट कलर का ब्लिंक कर रहा है 15 सेकंड तक। दोस्तों, इसको प्रेस करके रखना है आपको। ये वाइट कलर का ब्लिंक करने के बाद फिर से रेड जब हो जाएगा, जो इसका लीड जो है वो ऑफ कर दीजिएगा दोस्तों, बंद कर दीजिएगा इसका लीड। उसके बाद 30 सेकंड के बाद दोस्तों इसको फिर से पेयर करने के लिए कोशिश कीजिए। दोस्तों देखिए, मैं यहाँ पर पेयर करने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। पीछे का जो बटन है वो प्रेस कर दो एयरपॉड्स का। अगर ये नहीं होगा दोस्तों तो फिर से एक बार ट्राई कीजिएगा। इसके बाद देखिए दोस्तों, मैं फिर से जो बटन है वो प्रेस कर रहा हूँ। अभी देखिए दोस्तों, इसका जो लाइट है वो ब्लिंक करना शुरू हो गया, इसका मतलब है पेयरिंग हो रहा है दोस्तों। देखिए यहाँ पर पॉपअप भी आ गया है। तो यहाँ पर सिंपली कनेक्ट पे आपको क्लिक करना है और पीछे का जो बटन है उसको प्रेस करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आ गया। यहाँ पर आपको प्रेस करना है, यहाँ पर नॉट नाउ पर क्लिक करना है। देखिए दोस्तों, ये पेयरिंग हो गया। यहाँ पर देखिए दिखा रहा है ये कनेक्टेड हो गया है, यहाँ पर देखिए दोस्तों दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप अपने एयरपॉड्स को रीसेट कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आपका एयरपॉड्स में नॉट पेयरिंग प्रॉब्लम हो रहा है तो इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों कैसे प्रोसेस था। देखिए यहाँ पर पूरा आपको रिटर्न दिखाई दे रहा है प्रोसेस। Put the AirPods in their case, close the lid, then wait 30 seconds, open the lid, then press and hold the setup button on the back of the case for about 15 seconds until the status light flashes amber then white। तो दोस्तों, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस।